आरव उस दिन भी कॉलेज के गार्डन में बैठा अपनी डायरी में कुछ लिख रहा था। हवा हल्की थी, पत्ते सरसराते थे और उसकी कलम हर लफ्ज में किसी अनदेखे चेहरे को तलाश रही थी। तभी तेज कदमों की आवाज आई। काव्या दौड़ती हुई आई और उसका पैर फिसला। गिरते गिरते आरव ने उसे थाम लिया। पल भर के लिए वक्त जैसे रुक गया। उसकी उंगलियां काव्या की कलाई में थीं और काव्या की सांसें आरव के सीने से टकरा रही थी। काव्या ने आंख उठाकर देखा। तुम ऐसे ही सबको पकड़ लेते हो? आरव मुस्कुरा दिया। सिर्फ उन्हें जो गिरने से डरते हैं। उस दिन के बाद दोनों अक्सर मिलने लगे। कभी कैंटीन में एक ही प्लेट में समोसे खाते, कभी लाइब्रेरी में किताबों के बहाने एक दूसरे को देखते रहते। बारिश हुई तो एक ही छाते के नीचे खड़े रहे। काव्या जानबूझकर भीगती और आरव उसे अपनी बाहों में खींच लेता। बाइक पर बैठते वक्त काव्या उसकी कमर कसकर पकड़ लेती और आरव के चेहरे पर अपने आप मुस्कान आ जाती। धीरे धीरे दोस्ती कब इश्क में बदल गई, किसी को पता नहीं चला। एक रात छत पर दोनों चुपचाप बैठे थे। चांद पूरी तरह गोल था। आरव कुछ कहने की हिम्मत जुटा रहा था। काव्या, अगर मैं कहूं कि तुम्हारे बना मेरा दिन पूरा नहीं होता? काव्या ने उसकी तरफ देखा। आंखों में चमक थी। वो करीब आई, इतनी करीब कि आरव उसकी सांसें महसूस कर सके। तो मैं कहूंगी कि मुझे भी वही हाल है, उसने धीरे से कहा। आरव ने उसे अपनी बाहों में भर लिया। वो कसकर उससे लिपट गई, जैसे उसे छोड़ना नहीं चाहती हो। उस पल दुनिया, लोग, कल सब पीछे छूट गया था। सिर्फ वो दोनों थे, एक दूसरे में खोए हुए। उनकी मुलाकातें अब और भी गहरी हो गईं। कभी कमरे में बैठकर घंटों बातें करते, कभी चुपचाप एक दूसरे के कंधे पर सिर रखे रहते। काव्या अक्सर आरव की शर्क पकड़कर उसे अपने पास खींच लेती। तुम्हारे पास सुकून है, वो कहती। आरव उसके बालों में उंगलियां फेरते हुए जवाब देता, और तुम मेरी पूरी दुनिया हो। लेकिन हर प्यार की तरह उनके इश्क की भी परीक्षा होनी थी। एक शाम काव्या की आंखें लाल थीं। वो आरव के सामने आकर रो पड़ी। मेरी सगाई तय हो गई है, उसने कांपती आवाज में कहा। तो हमारा प्यार? काव्या ने उसका कॉलर पकड़ लिया। झूठ नहीं था, सच था, पर मेरे घरवाले नहीं समझेंगे। उस रात दोनों बहुत देर तक गले लगे रहे। कोई कुछ नहीं बोला, सिर्फ आंसू थे और वो कसाव